कैसे हो सब ठीक ठाक। उम्मीद और सब हेल्थ होंगे। तो आज एक छोटा सा ट्रिप है टीचर्स के साथ हम हैं और 19 बैच है। ये सामने गड्डी बस है। तो इंशाल्लाह योंग डोंग जाना है। तो मिलते हैं। ओए होए पीछे पीछे ओए उधर जाके बैठना है सबने। भाई क्या नाम था इसका? यूं क्या था? कुछ था, पता नहीं क्या था, कुछ था। इधर है। हाँ वो रहा। किधर है? तो मुझे नहीं दिखाई दे रहा। अच्छा अच्छा यंग वो चोंग्यू। बड़ी प्यारी जगह है। वाह, ये हमारा सीनियर बॉडी बिल्डर। खाक की बॉडी नहीं इसकी। ये नहीं है, रियल नहीं है। उधर रियल होगी है। अब्दुल्ला ओए, रियल नहीं लगती मुझे। हाँ नहीं है ना, इसलिए नहीं। सिक्योरिटी दे रही है। ओए तू अपने हिस्से का ओए पाड़ ओए पाड़ न दे। ओए आता ओके सर। अबे उतार ले। अच्छी है। तेरा हिस्सा है भाई। अबे अबे तेरी पाड़ दे, तेरी पाड़ दे। फिर से आया तेरे पीछे। बड़ा शैतान है। अता जी ये सही किया।
ये इसको बंद किया जाए। अता जी इस साइड से भी बंद कर दे, इसको इस तरह बंद कर। हाँ अब सही है। ओए वो छोटे नहीं होते, क्या कहते इसको, वो छोटे छोटे नहीं होते जो होते ना हाइट में, क्या भूल गया। अब बोने वही है, स्नेक उठाया हुआ है। एक बोने को उठाया भाई, इसकी टांगे किधर है। रेड कार्पेट। ये हम अंदर जा रहे हैं और बोर्ड में थोड़ा सा घूमेंगे। और ये हमारे हैंडसम टीचर हैं। यहाँ पे ये हो रही है साइलेंसर। There are our seniors are कितनी बड़ी बुक की हुई है। यहाँ से पार होते इधर है, वो सामने रही बोर्ड जाना है। ओए होए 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 होए, ये व्यू माशाल्लाह माशाल्लाह, इतनी प्यारी व्यू आ रही है। जस्ट लाइक इट टू द माउंटेन। अब इसमें जाना है। अल्बर्ट सर, our favorite sir, is taking picture. और लंगा है क्या ब्लॉगर? वाह, जाना है अंदर, ऊपर चलना है। है ये रही ऊपर की व्यू। अब यहाँ पे एक स्टॉप के बाद तकरीबन 2-3 स्टॉप और हैं। ये बाबा के उम्र देखो और लाइफ गार्ड बना हुआ है, कमाल करते बाबा जी। ये अब इधर बांधना है, वो आंटी जी खड़ी है, इधर ही बांधेंगे मेरे ख्याल में।
चलो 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 चलो। ये हो गया, ये सारे आवाम जा रही है, ये सारे आ गए। अब यहाँ से चलते हैं। वो हमारे पीछे बट आंटी जी फिर दोस्त सर आ रहे हैं, बीच में नेपाली सर है, पता नहीं कौन है, इसका नाम अभी तक नहीं आता। तो अब यहाँ से उतरते हैं। ये पहुंचे आइलैंड पर। इधर थोड़ा सा घूमना फिरना, फिर वापस फिर एक और जगह गन्नान। यहाँ फिर से लाइन में लग गए। ठांग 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 ठांग। ओए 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 ओए, वालेकुम सलाम। यार पता नहीं टीचर लेके आए कि कोई जगह बताई ना। तो ये हम पहुंच गए फ्लोटिंग ब्रिज पे। वो हमारे सेल्वन सर, दूसरे वाले टीचर, ये रही फ्लोटिंग ब्रिज। फ्लोटिंग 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 फ्लोटिंग। अब it's not a floating bridge. I think that one. Huh? ओए टायर लग गया ना। हाँ, बहुत ही खूबसूरत आइलैंड है, बहुत ही मजे का। ये जो एक बच्चा दिख रहा है ना, ये बहुत ही बड़ा शैतान। इसने हमारे सारे, हटो, इसने हमारे सारे चीज़ों को चुरा लिया। जब भी कोई चीज़ निकालते हैं ये आके निकाल देता है। ए ओए ताना सनम दे पूछी दाओ इसे मैं पूछी दाओ इसे मैं मंजू ईगा ओ पैसे तो दे, पैसे दे, ओए गिराना दे। ये भी बड़ा शैतान है। है हाँ करे, ये हमें जाने नहीं दे रहा। ओए पहले पैसे ले इससे, पैसे ले। हाँ जोला कुछ दाओ। ओए तो कितना 1100 1600 1100 ना दूं, इतना चलना पड़ेगा अब, बड़ा वो है। ये सस्पेंशन ब्रिज। ओए आराम से, टिशुम टिशुम टिशुम। ओए डिस्को में आए हो?
आ जाओ आ जाओ। ओए आराम से हवा मारी है। ओए ओ कसम से इस तरह करते। ओए उधर देखो ऐसे हिल रही है। तो ये वाला आइलैंड तो देख लिया। एक वो रही बोट गई, वो आई नई वाली, और हमने जाना है इस वाली में। काहे को हिलता है? ये भी हिल रहा है। बस कर जा बस कर जा अंकल जी, बस कर जा, खुदा को मान बस कर जा। वो गए दूसरे आइलैंड, हम भी जाने वाले हैं दूसरा आइलैंड। फिर उसके बाद वापसी बस में एंड फिर वापसी यूनिवर्सिटी। शो यू फ्रॉम आउटसाइड। ओए दे रहा है। हाय ठंडा है, इधर ही बैठना है, बाहर नहीं बैठना। कुछ बैठे हैं। ओए होए ये भी प्यारी जगह है। स्टार्ट हो गई हम बैक साइड व्यू। इस वाले आइलैंड में जाना था लेकिन सर कह रहे हैं कि आर्टिफिशियल बना है और इतना मज़े करने भी उससे छोटा है, तो अब वापस चलते हैं अपनी जगह, क्योंकि भूख भी बहुत लगी है और कुछ खाते हैं फिर सिटी घूमते हैं। इसको आने का बड़ा शौक है। उस वाले इस वाले से उतर के उधर ही जाना है। क्या है, लुक टू आवर टीचर। इसमें नहीं जाना था, मैं तो समझा इसमें जाना है। ये इसको फिर से पकड़ लिया। ये बड़ा वो है, जहाँ भी होता है इन्होंने शरारती करनी होती है। ये देखिए ये ये था हमारे आइलैंड का विजिट। अब सिटी जाना है और टीचर इज टायर्ड, तो भी सिटी का विजिट करना है, फिर वापस जाना है तकरीबन शाम तक। है वापस पहुंच गए। यहाँ पे थोड़ा सा खाना खाना है। ये सारे आवाम उतर रही है, स्टूडेंट टीचर्स तो सारे उतर गए। यहाँ पे खाना खा के फिर वहाँ वो जगह वहाँ पे रेस देखने जाना है और देन वापस जाना है हॉस्टल, क्योंकि बहुत थक चुके हैं। आइलैंड था ही बहुत बड़ा और प्यारा भी था, तो घूमे बहुत ज़्यादा। लेट्स सी आगे क्या क्या होता है। नहीं, इसके बाद देखना भी है, सिटी भी देखनी है, वहाँ पे भी थोड़ी सी घूमना है थोड़ा बहुत, तो साथ में रहे एंजॉय करते हैं इंशाल्लाह।
कैमरामैन फोकस करे। बंद कर बंद कर। बहुत मज़ा आया रेस करके। पहले तो लगा इतना मज़े का नहीं होगा, लेकिन वाकई बड़े मज़े का था। बहुत मज़ा आया, एंजॉय बहुत ज़्यादा किया। अब बस का वेट कर रहे हैं, दोनों बस कब आनी है। सारों ने खेला, सब ने बड़ा मज़ा आया। अब बस का वेट कर रहे हैं, बस आएंगी फिर पता नहीं कहाँ जाना है, देखते हैं। वहाँ से निकल के अब यहाँ पे आए हुए हैं। कोई कैंपिंग स्पॉट है, सारे जा रहे हैं। अब्दुल्ला साहब भी जा रहे हैं। Just use it, otherwise you will lose it. तो ये वो ऊपर चलते हैं वहाँ पे। वाह, looks so beautiful। ओ झूले भी है बच्चों के। ये फाइट टाइप है। आवाम लगी हुई बारबेक्यू कर रही है। वो गले में पानी फंस गया तो वजह से बात भी नहीं कर पा रहा। स्टार्ट कर। ओहो यू मिस। उधर देख, ये भाई ये कुछ दिन बाद डॉक्टर बनने वाला है और हरकतें देखते हैं।
for us flying the kite. तो ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो, उम्मीद करता हूँ पसंद आई होगी। हाँ, नींद बहुत आई है, थकान भी बहुत है। अल्लाह हाफिज़।